मैं पढ़ रहा था इमाम जैनद्दीन रहमत लाई की एक बात यानी हमें खौफ होता है ना दोज़ का जहनुम का आग का हमें यही चीज़ें बताई जाती उनका एक जुमला एक ये है कि मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह मैं तेरे दोजख की आग को भी बर्दाश्त कर लूँगा मैं दोजख के जो कीड़े मकोड़े हैं ना मैं उस खाने को भी बर्दाश्त कर लूँगा लेकिन जो चीज़ मुझे बर्दाश्त नहीं होगी वो तेरे दीदार से महरूम ये मुझे बर्दाश्त नहीं होगी जो महबूब इंसान का हो वह इनकार कर दे जो अल्लाह सवाल तै कहते हैं ना मैं उनको अपना दीदार कराऊंगा ना मैं उनकी तरफ देखूंगा जो जहनुम के लोग हैं नाफरमान लोग हैं तो आदमी के अंदर ये तड़प हर वक्त रहनी चाहिए कि मैं जब जाऊँगा इन शह यहां से कामयाब होकर तो मैं अल्लाह का दीदार भी करूंगा मैं अल्लाह सुबहाना वाली मेरी तरफ भी देखेंगे हजरत काब बिन मालिक का वाक़ आप लोगों ने सबने सुना होगा गजवा तबूक का कि पीछे रह गए थे असल में इंसान को अपने दिल में अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत ऐसी ये जेरू इमाम जहर आब्दीन का मैंने सुनाया आपको इमाम अपने हजरत काब बिन मालिक कहते हैं पचास दिन हो गए बायकाट को यानी बायकाट का ये हाल था कि वो कहते हैं कि मैं मस्जिद नबी में जाता था यानी मैं नमाज़ पढ़ रहा हूँ मैंने सलाम किया है तो मुझे ऐसा लगा कि ये नबी पकसल मेरी तरफ़ देख रहे थे और मैं सलाम करता था और आपके होटों की तरफ़ देखता था कि शायद आपके होटों में कोई जमबिश आए मुझे जवाब देने के लिए लेकिन आपके होठ जो है ना वो नहीं हिलते थे मुझे जवाब देने के लिए पचास इतने सख्त दिन यानी वो उनके चचाज़ाद भाई थे अबू कतादा वो एक दिन बाजार में उन्हें मिल गए तो उनसे वो कहने लगे कि चचाज़ाद भाई हैं तो मुझे ये बताओ एक बात कि मैं अल्लाह और अल्लाह के रसूल पर ईमान रखता हूँ एक मरतबा पूछा वो खामोश रहे दूसरी बार पूछा क्या मैं अल्लाह और अल्लाह के रसूल पर ईमान रखता हूँ खामोश तीसरी मरतबा कसम खाकर यानी बाइकार्ड की हवाला देखें चचाजा भाई है सिर्फ इतना सा सवाल कर रहा है कि तुम मुझे सिर्फ ये बता दो कि मैं अल्लाह और अल्लाह के रसूल पर ईमान रखता हूँ या नहीं यानी वो इसका भी जवाब देने के लिए तैयार नहीं है इतना सख्त बायकाट था तीन लोगों का तीसरी मरतबा वो कसम खा कर कहते हैं तुझे अल्लाह की कसम है कि मुझे बता कि मैं अल्लाह और अल्लाह के रसूल पर ईमान रखता हूँ तो जवाब देते हैं हजरत खुदादा अल्लाह और अल्लाह का रसूल ही बेहतर जानता है इन ये हालत थी बाईकाट की उस मौके पर देखें इतनी मोहब्बत थी उन्हें नई पाक से वो क्या कहते हैं एक बादशाह का उनके ऊपर पैगाम भी आया कि अगर ये तुम्हें मुसलमान किस तरह ट्रीट कर रहे हैं तुम हमारे पास आओ हम तुम्हें वजीर बनाएंगे तुम्हें इनामात से तो वो कहने लगे इतनी बड़ी आजमाइशें मेरे पास पहले ही थी ये एक और मेरे लिए आजमाइश आ गई लेकिन जो जुमला मैं आपके सामने उनका शेयर करना चाहता हूँ इमाम जैन दिन का मैंने अल्लाह की दीदार के हवाले से किया और सहाबा में हज़रत काब बिन मालिक काब बिन मालिक कहने लगे मुझे सबसे बड़ी फिक्र ये थी इस बायकॉट के अंदर कि अगर मुझे इस बाइकट की हालत में मौत आ गई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरा जनाजा भी नहीं पड़ेंगे यानी महबूब की इतनी फिक्र